बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू कंप्यूट्रॉनिक्स। आज हम एक बेसिक लैपटॉप का रिव्यू लेके आए हैं। लेस दैन 1 लाख बेसिक जो है ना, बेसिक लैपटॉप से मुराद ये है कि वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट नॉर्मल यूज़ के लिए, होम एंड ऑफिस यूज़ के लिए जो है ना उसका रिव्यू लेके आए। नॉर्मली जो लैपटॉप हमने रिव्यू किए हैं वो हाई एंड लैपटॉप्स हैं, मोर देन 1 लाख हैं। तो हमें काफ़ी क्लाइंट्स की जो है ना वो रिक्वेस्ट आ रही थी कि कम बजट के अंदर जो है ना वो ब्रांड न्यू लैपटॉप बताएंगे कौन सा अवेलेबल है और क्या उसकी स्पेक्स है और क्या उसकी प्राइस है। तो ये ब्रांड न्यू है, 1 ईयर वारंटी के साथ है। 75,000 के दरमियान इसका बजट है और होम एंड ऑफिस यूज़ के लिए बेस्ट है। जो मूवीज़, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट के लिए बेस्ट है। लैपटॉप की मज़ीद मॉडल और डिटेल स्पेसिफिकेशन जाने से पहले जो नए यूज़र्स हैं, नए क्लाइंट्स हैं, हम उनको अपने चैनल पे वेलकम करते हैं और हम उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ताकि मज़ीद आने वाली वीडियोस जो है ना वो आपको मज़ीद अपडेटेड वीडियोस आपको मिलती रहें। HP नोटबुक 15DY0015DS इंटेल सेलेरॉन N4 4020 प्रोसेसर है। 1.1 गीगा टर्बो अप टू बूस्ट अप टू 2.6 गीगा तक जाता है। 4 कोर्स, 4 MB स्मार्ट कैश और 2 कोर्स के साथ है। साइड व्यूज़ हैं, गोल्ड कलर के अंदर है। टॉप और बॉटम गोल्ड कलर है और अंदर से जो है ना वो सिल्वर कलर है। ये इसका बैक व्यू है। स्पीकर्स और वेंटिलेशन यहाँ से पीछे से इसकी यूज़ हो रही है। 4 GB DDR4 रैम है। 1 GB की 4 GB का एक मॉड्यूल लगा हुआ है। रैम आप इसके अंदर 8 GB और 16 GB तक अपग्रेड कर सकते हैं। स्टोरेज इसके अंदर 256 GB SSD है, सॉलिड स्टेट ड्राइव है जो कि अपग्रेड कर सकते हैं 1 टेरा 2 टेरा तक। ग्राफिक इसके अंदर इंटेल UHD ग्राफिक है, इंटेल शेयर्ड ग्राफिक कार्ड है। ऑडियो इसके अंदर डुअल स्पीकर हैं। 45 वाट का पावर अडाप्टर इसके अंदर जो है ना वो यूज़ हुआ है। 45 वाट के अडाप्टर से हम इसको चार्ज कर सकते हैं। चार्जर जो है वो 45 वाट का है। बैटरी इसके अंदर 3 सेल 41 वाट की बैटरी है जो कि आपको 10 से 12 घंटे का बैकअप देती है मिक्स यूज़ के ऊपर। पोर्ट इसके अंदर जो है ना वो 2 USB 3.1 Gen 1 की पोर्ट्स हैं। एक इसके अंदर USB 2.0 है, एक HDMI है, एक RJ45 है, एक हेडफोन माइक्रोफोन कम्बो है और एक SD कार्ड रीडर की स्लॉट है। वेबकैम 720 है। वेट इसका अप्रॉक्सीमेटली 2.0 kg वेट है। जब हम इसकी जो है ना स्क्रीन रेजोल्यूशन की बात करते हैं तो 15.6 इंच डायगनल HD SVA ब्राइट व्यू WLED बैकलिट है। स्क्रीन रेजोल्यूशन जो है ना वो 1366x768 है। बेजल लेस बॉडी है, नई शेप है, गोल्ड कलर है, अंदर सिल्वर कलर है और बाकी लैपटॉप से हट के इसके अंदर जो अच्छा फीचर है वो बैकलिट कीबोर्ड के साथ है। बैकलिट कीबोर्ड से मुराद है लाइट, अगर आपको रात को अगर आप विदाउट लाइट ऑफ है तो आप इसको लैपटॉप को इजीली यूज़ कर सकते हैं। ये कीबोर्ड के अंदर से बैकलाइट इसी खुद वो जनरेट करता है।